السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل ألا إن سلعة الله غالية ألا إن سلعة الله الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام الحديث رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح قابل احترام بھائیو دوستو اور بزرگو اللہ جل جلالہ عم نوالہ کا بہت بڑا شکر اور احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا نہ کسی ہندو کے گھر میں پیدا کرتے تو اللہ کا ہم کیا بگاڑ سکتے تھے خدا نہ خواستہ کسی یہودی کے گھر میں پیدا کرتے کسی نے نصرانی کے گھر میں پیدا کرتے تو ہم کیا کر سکتے تھے کچھ بھی نہیں اللہ نے ہمیں مسلمان کے گھر پیدا کیا ایک دوسرا یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی دیا محبت والا شفقت والا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم رؤوف رحيم امت پر شفقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت پر شفقت کی وجہ سے زندگی بھر مسجد نبوی میں اذان نہیں دی حالانکہ اذان تو اللہ کا بہت بڑا حکم ہے دعوت ہے لیکن کسی کتاب میں نہیں ملے گا اپنے علماء سے پوچھ لینا کہ مسجد نبوی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر اذان نہیں دی نماز پڑھائی گئے اذان نہیں دی بھی کیوں اذان نہیں دی ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اذان تو بہت بڑی دعوت ہے ہمارے اسلام میں شاعر اسلام میں ہاں جنگلوں میں جب غزووں میں جاتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفروں میں تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اذان دیتے تھے کبھی کبھی حدیثوں میں آتا ہے کہ وہاں اپنا ہی مجمع ہوتا تھا وہاں اذان کھڑے کھڑے دے دیتے تھے لیکن مسجد نبوی میں اذان نہیں دی امت پر شفقت کی وجہ سے کیا شفقت کہ کہتے ہیں کہ حی علی الصلاح حی علی الفلاح میں کہوں گا اور اگر کوئی مسلمان غفلت کی وجہ سے مسجد میں نہ آیا تو وہ تو ہلاک اور تباہ اور برباد ہو جائے گا کہ نبی نے بلایا اور نہیں آیا ایک عام مؤذن بلاتا ہے آنا چاہیے یا تو نبی بلا رہا ہے نہیں آیا تو ختم ہو جائے گا وہ سیدھا جہنم میں چلا جائے گا وہ آدمی
इससे अच्छा है कि मैं अजान न दूं, ये शफकत है। हमें अपना भाई बहन बनाया, ये जितने मुसलमान इस वक्त में दुनिया में है, चाहे मर्दों के शक्ल में हो, औरतों को इसके शक्ल में हो, और कयामत तक जितने मुसलमान आएंगे, चाहे हिंदुस्तानी हो, पाकिस्तानी हो, बांग्लादेशी हो, अरब हो, आजम हो, ये सब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई बहन हैं। हम सब भाई बहन हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हमें अपना भाई बनाया। किसी नबी ने अपने उम्मती को भाई बहन नहीं बनाया, किसी नबी ने नहीं। हुजूर ने कहा कि नहीं, ये मेरे भाई हैं, हदीसें हैं, शफकत की वजह से। आपकी जब तबीयत खराब हुई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो बात जाहिर बात है कि जब तबीयत खराब होती है तो अलग अलग चीजें खाने का जी चाहता है, थोड़ा घूमने फिरने का जी चाहता है, होता है ना बुढ़ापे के अंदर, कचरा ये खिलाओ ये खिलाओ। अब्दुल्लाह इब्ने उमर बीमार हुए तो उनको अंगूर बहुत पसंद थे ताइफ के, तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर पे दो की जरूरत है कि एक काफी है। तो उन्हें ताइफ के अंगूर बहुत पसंद थे अब्दुल्लाह इब्ने उमर को, लेकिन उनके मिजाज में सखावत थी। जब बीमार हुए तो अपने शागिर्दों को कहते थे, भाई ताइफ के अंगूर खाने को जी चाहता है, भाई ताइफ के अंगूर खिलाओ, ताइफ के अंगूर खिलाओ, ताइफ के अंगूर बहुत अच्छे होते हैं। मदीना मुनव्वरा में ताइफ के अंगूर जब बिकते हैं तो बेचने वाले कहते हैं कि इनब ताइफी, इनब ताइफी, इनब ताइफी, ताइफ के अंगूर। तो अरब जो लपकते हैं सब, ताइफ के अंगूर हैं। तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर को जो है बीमारी के अंदर ताइफ के अंगूर बहुत याद आते थे। जब मरज़ुल वफ़ात में हुए, जब बीमार हुए, तो कहते थे भैया ताइफ के अंगूर खिलाओ, ताइफ के अंगूर। शागिर्द होते थे उनके, तो शागिर्द, एक शागिर्द जो है ताइफ का अंगूर बाजार में से लेकर आया और खाने बैठे, हाँ बहुत बहुत मीठे हैं। और एक साहिल आ गया मांगने वाला, मांगने वाले भी तो टेढ़े टेढ़े होते हैं ना, अरे भी आपके यहाँ होते हैं नहीं होते, हमारे यहाँ तो बहुत होते हैं। कोई मांगने वाला हो उसको 2 रुपया दो तो सामने से 10 रुपया देते हैं, लो आप 10 रुपया रखो। जैसे वहां मोटर खड़ी रही, भाई दो तो अपन 2 रुपया देंगे ना भाई, और कितना देंगे, 100 रुपया थोड़े देंगे उसको, 2 रुपया दो। अरे मौल साहब 2 रुपया देते हो, इतने बड़े मौल साहब हो, तुम्हारे इतने करोड़ फॉलोअर, तो 10 रुपया तुम रखो। अच्छा पहले 10 रुपया दे दे चल। तो साहिल आया, भाई कुछ दे दो। तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा, अरे भाई ये अंगूर दे दो, पसंद थे उनको वो अंगूर, पसंदीदा चीज। और कुरान की आयत पढ़ते, लन तनालु अल-बिर्र हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून वमा तुन्फिकु मिन शैइन फइन्नल्लाह बिही अलीम। कि मुझे पसंदीदा चीज है वो खर्च करो, मुझे ये अंगूर पसंद है भाई दे आओ। वो फकीर जैसा हो तो लेके चला गया, लेकिन शागिर्द कहते थे कि यार अब दूसरा ये ताइफ का अंगूर लाना कहां से। तो शागिर्द जाते थे पीछे पीछे, अरे भाई 10 रियाल के अंदर मुझे बेच दे, ये 10 रियाल ले, 10 दिरहम ले, और वो अंगूर जो है खरीद लेता था शागिर्द और वापस लाता था अब्दुल्लाह इब्ने उमर के पास ताकि ये खामे। वो फकीर जो था वो भी होशियार था, वो जहाँ इनके पास अंगूर पहुंचे थे फिर से आ गया, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा भाई दे दो, अब दिया उसको। तो फिर दूसरा शागिर्द भागा भागा गया, अरे भाई 10 दिरहम ले ले मुझे दे दे उस्ताद गोला। वैसा उसके तो बहुत पैसे जमा हो गए वो फकीर के। फिर बाद में शागिर्दों ने उसे समझाया, तू यार हर वक्त आता है और हम खरीदते हैं और उनको जरूरत है इसकी, बड़े आदमी है, अब मत आना, आएगा तो पिटाई करेंगे तेरी। फिर उसने आना छोड़ दिया। मैंने समझ गया ना, वो आए
लिया, फिर बाहर जाकर खरीदा, फिर आ जाता था वो, तो अब्दुल्ला अब्दुल्ला कहते थे मैं दे दो। तो बुढ़ापे में बीमारी में एक जरूरत महसूस होती है, तो हुजूर को भी बुढ़ापे के अंदर इंतकाल से पहले कुछ ऐसी आपकी आदत हो गई थी, आप कहते थे मैं इस पर सुना रहा हूं कि हुजूर ने हमें अपना भाई बहन बनाया है, जितने मुसलमान औरतें हैं ये नबी की बहनें और रूहानी बेटियां, सहाबा की रूहानी बेटियां, जितने मुसलमान मर्द हैं वो नबी के भाई और रूहानी बेटे, रूहानी बेटे कहेंगे उसको, नसली बेटे नहीं। ये ऐलान किया भाई बहन का, तो हुजूर ने खुद ने ऐलान किया। जब तो आपने फरमाया अभी मेरी तबीयत खराब है, मुझे बकरी वालों के पास ले जाओ। चलो बकरी वालों के पास ले गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया बकरी जाकर, आपके इंतकाल से कुछ दिन पहले। फिर आए, फिर कहा नहीं भी अब मुझे जो है जरा ओहद वालों के पास ले जाओ। चलो भी ओहद ले जाते हैं, तो उस जमाने में खच्चर होते थे, गधे होते थे, व्हील चेयरें तो होती नहीं थी, चल नहीं सकते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो किसी मरकब पर सवार करके ओहद वालों के पास ले गए। जब ओहद वालों के पास ले जाकर गए तो आपने कहा अस्सलाम वालेकुम या शहदा ओहद, ये ओहद के शहीद हो तुम पर सलामती हो, कुछ दिनों के बाद मैं तुम्हारे पास आने वाला हूँ। और सहाबा से कहा कि तुम मेरे दुनिया से जाने के बाद ज़्यादा टेंशन मत लेना, मैं तुम्हारे लिए हौज़ कौसर तैयार करने जा रहा हूँ, फिक्र मत करना, मैं उम्मत पर शफ़क़त समझा रहा हूँ आपको कि हम पर कितने शफीक थे हुजूर। और आज हम जो हैं अपने नबी को बुलाए बैठे हैं, 12 रबीउल अव्वल को याद करते हैं, हालांकि हुजूर की ज़ात तो ऐसी है कि 24 घंटा आदमी याद रखे, 12 रबीउल अव्वल ने 24 घंटा याद रखे कि मेरे नबी ने कैसे खाया है, मेरे नबी ने कैसे पहना है, मेरे नबी ने कई क्या सुन्नतें हैं। फिर जब वहां से ओहद से वापस आने लगे, गज़वा ओहद नहीं याद रखना, ये आपके इंतकाल से पहले का किस्सा है, गज़वा ओहद तो बहुत पहले हो चुका था। जब वापस आने लगे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा भाई सुनो, मेरे भाइयों को ज़रा सलाम कहना, मेरे भाइयों को ज़रा सलाम कहना, मेरे भाइयों को। तो सिद्दीक़ अकबर ने कहा अलसना इख़वानक या रसूल अल्लाह, क्या हम आपके भाई नहीं हैं? आपने फरमाया नहीं तुम मेरे भाई नहीं हो, बल अंतुम असहाबी, तुम तो मेरे सहाबा हो। तो आपके भाई कौन है? ये कहा मेरे भाई बहन वो हैं जिन्होंने मुझे देखा नहीं है और मेरी बातों पर अमल करते हैं। हम लोग कि हमने देखा नहीं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, लेकिन आपकी बातों पर हम अमल करते हैं कि नमाज ऐसे पढ़ो तो नमाज पढ़ेंगे, कुरान ऐसा पढ़ो तो कुरान पढ़ेंगे। ये शफ़क़त मेरे भाई बहन वो है कि जिन्होंने मुझे देखा नहीं है लेकिन मेरी बातों पर लब्बैक कहते हैं, खर्च करो खर्च करेंगे। जब आए यहाँ मस्जिद नबवी में तो यहाँ तो मैमूना की बारी थी, बीवी की बारियां होती है ना, तो हज़रत मैमूना की बारी थी, तो हज़रत मैमूना की बारी थी, तो हुज़ूर ने फरमाया कि भी आज मैमूना की बारी है लेकिन मेरी तबीयत खराब है, अगर सब मिलकर मुझे इजाज़त दे दें और मैं आयशा के पास अपना वक्त गुजारूं, तो सब माओं ने इजाज़त दे दी। मैं नबी की शफ़क़त समझा रहा हूँ कि कैसे थे हम पर शफीक, इसलिए दुरूद शरीफ का एहतमाम करो। ला किताब ला वरी, ये मेरा किताब चाय, 100 दुरूद मैंने जमा किए हैं इसमें, अल्लाह के नाम भी हैं इसमें, अल्लाह के नाम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम। ये काम जो है अल्लाह ने पहली मर्तबा लिया ही मुझसे, इसके 20 फायदे हैं। कितने फायदे भाई? 20। सबसे बड़ा फायदा है कि ये जो पढ़ेगा
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखेगा। तीन किताब के ये मैं यहां मस्जिद में रखता हूं, यहां से देख लेना आप, ये बिल्कुल नए आए हैं, मैंने बहुत इस पर मेहनत की है। छप अभी मेरे आने से साउथ अफ्रीका के सफर में आने से पहले ही छपे, तो मैं कुछ नुस्खे लेकर आ गया, ज्यादा लाया नहीं, मस्जिद में रख देता हूँ। दूसरा मुंतखब 26 सूरतें लाओ, और ये नई 26 सूरतें 2022 मॉडल, आप लोग कारें खरीदते हो ना 2022 मॉडल 2021 मॉडल, अरे बताओ तो सही ज्ञानी वालों, मैं आपके ज्ञानी को ज्ञाना कहता हूँ, अलग ज्ञान है एक मुल्क है लेकिन ज्ञानी। चलो तो ये मेरी किताब है, इसमें खजाना है, सारा खजाना जमा कर दिया है, ये भी आपकी मस्जिद में रख देता हूँ वक्फ, आप देख लेना। इसमें जो उर्दू पढ़ने वालों का फायदा उठाएंगे, और ये दुरूद शरीफ तो जरूर पढ़ना, 20 फायदे हैं। वैसे यूट्यूब पर वगैरह तो अभी डाले नहीं गए हैं, नए नए आए हैं, आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह ये डलेंगे यूट्यूब पर इंशाल्लाह। ये किताब तो जो है ये आ गई है गूगल पर, 26 सूरतें ये देखना, मैं रखूंगा यहाँ। तो मैं हुजूर की शफकत समझा रहा हूँ असल, तबीयत खराब हुई आपकी, इंतकाल का वक्त करीब आया, माएँ समझ गईं कि अब इंतकाल का वक्त है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हज़रत फातिमा ही मिलने के लिए, अब्बू आपकी तबीयत खराब लग रही है, हाँ बेटा तबीयत मेरी कुछ ठीक नहीं लग रही। इतने में बाप दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी, तो आपने फरमाया भाई देखो फातिमा कौन है दरवाजे पर। हजरत फातिमा गई, जब हजरत फातिमा गई तो फरिश्ते थे, और एक फरिश्ता नहीं बहुत फरिश्ते भरे हुए। हजरत फातिमा तो घबरा गई, इनका अबू जी ये तो बड़े लंबे चौड़े लोग हैं, और लंबे चौड़ा बहुत बड़ा मस्जिद नबी भरी हुई है, आपके इंतकाल के वक्त में सारे फरिश्ते आ गए थे, खाली इज़राइल नहीं, जितने आसमान के फरिश्ते हैं सब एहसास में आ गए थे, एहतराम में। जिब्रील लेकर आए थे, जिब्रील जो है मैनेजर है ना बड़े, ऑर्डर किया था चलो सब चलो। तो आपने फरमाया अच्छा सब आ गए, हाँ सब आए हैं, अब क्यों आए ये पता नहीं। तो जिब्रील आ गए, जिब्रील अलैहिस्सलाम तो रोजाना आना जाना रहता था उनका। मैं शफकत समझा रहा हूँ, ये मजमून बहुत ध्यान से सुनना। चुनांचे किताबों में लिखा है कि जिब्रील आए और जिब्रील ने कहा कि हजरत आपके एहतराम में मैं सारी टीम ले आया हूँ, पहले आसमान के फरिश्ते दूसरे आसमान के फरिश्ते, सब मदीना मुनव्वरा भरा हुआ है सब, और बड़े बड़े जो फरिश्ते हैं इसराफील इसराइल इसराफील मीकाईल ये सब आ गए। बस मैं ये पूछने आया हूँ कि भी आपकी रूह कब्ज करेंगे ना करें, क्योंकि कानून है अल्लाह का कि नबी का जब रूह कब्ज करनी हो तो पूछा जाता है, आपका हमारा इंतकाल का वक्त आएगा तो फरिश्ता पूछेगा नहीं, वो तो लेके चल देगा, लेकिन नबी के लिए कानून नहीं है, नबी के कानून अलग है। हर नबी का जब इंतकाल का वक्त आएगा तो फरिश्ता पूछेगा भाई अल्लाह ने बुलाया है, आपका ये हुक्म है, आपको रहना है, आप 100 साल रहो 50 साल रहो, और अगर आप कहो तो आपको लेकर हम चल देंगे। तो हुजूर को ही पूछा, तो हुजूर ने क्या जवाब दिया, ये फरमाया जिब्रील मैं तो तैयार हूँ अल्लाह से मिलने के लिए, लेकिन मुझे एक टेंशन है, एक फिक्र है, बताइए हजरत क्या फिक्र है। ये को मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या होगा। ये शफकत, मेरी आयशा का क्या होगा, मेरी मैमुना का क्या होगा, मेरी फातिमा का क्या होगा, मेरी उम्मे सलमा का क्या होगा, मेरी जुवेरिया का क्या होगा, ये नहीं, मेरी उम्मत का क्या होगा। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि हजरत मैं अल्लाह से पूछ आता हूँ। गए आसमान ऊपर,
ये जितने फरिश्ते आसमानों से जमीनों पर आते हैं तो उनको टिकटें मिली हुई हैं आने जाने की। ये समझाने के लिए कहता हूँ ज्ञानी वालों को, टिकटें, और उनके पास जो टिकटें हर वक्त रहती हैं, अल्लाह के नाम अल्लाह ने सिखाए हैं, ये नाम पढ़ो आसमान से जमीन पर, ये नाम पर पढ़ो पढ़ो जमीन से आसमान पर, अस्माए हुस्ना उनको सिखाए गए हैं फरिश्तों को, इन्होंने नाम पढ़ा सीधे पहुंच गए अर्श तक। अल्लाह पाक वो तो ये कह रहे हैं कि मैं तो तैयार हूं लेकिन मेरी उम्मत क्या क्या होगा। तो जवाब क्या मिला, नबी जी को सलाम कहना और ये कहना कि अपनी उम्मत का फिक्र न करो, मैं वादा करता हूं आपकी उम्मत के बारे में मैं आपको खुश कर दूंगा। वला सौफ युतीक रब्बुक फतरदा, ये आपको दूंगा आप खुश हो जाओगे। कितना बड़ा वादा है ये, इस उम्मत पर कितनी शफकत है कि मैं आपकी उम्मत का फिक्र ना करो। ज्ञानी में रहते हो, रोशनी में रहते हो, जोहान्सबर्ग में रहते हो, भरूच में रहते हो, दुनिया में जहां भी रहते हो, मैं आपकी उम्मत के बारे में आपको खुश कर दूंगा, ये वादा हो गया। वला सौफ युतीक रब्बुक फतरदा। हजरत आयशा के लिए दुआ की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाहुम्मा इग़फिर लि आयशा मा तक़द्दम मिन ज़म्बिहा व मा ताख़र, ए अल्लाह आयशा को माफ कर उसके अगले पिछले गुना। तो हजरत आयशा को इतनी खुशी हुई कि हजरत आयशा जो है वो अपनी गर्दन को अपने सर को गोद में डालकर जो है वो हंसने लगी, खुश हो गई। आपने फरमाया आयशा क्यों खुश हो रही, क्या बात है, हजरत आज आपने मेरा नाम लेकर दुआ मांगी। आपने फरमाया आयशा अवेश, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यार में हजरत आयशा को अवेश कहते थे, आयश कहते थे, सिद्दीका कहते थे, आफिफा कहते थे, हमेरा कहते थे। बीवी का प्यार वाला नाम रखना हमारी शरीयत में सुन्नत है, लेकिन धमाल वाला नहीं, प्यार वाला। मैं अरबू में कहता हूं कि बीवी का प्यार वाला नाम रखना हमारी शरीयत में सुन्नत है, लेकिन लैला नाम मत रखना। वो प्यार में लैला कहते हैं, चार चार शादियां करते हैं ना वो लोग, तीन तीन शादियां, वो हमारी दावत करते हैं तो कहते हैं कि शेख हादा लैला वाही, हादा लैला इतने, हादा लैला थालिस, हादा लैला राबे, एक नंबर वाली लैला। ये दूसरे तो मैं कहता हूं कि लैला नाम मत रख, प्यार वाला रख। हुजूर से आयश कहते थे प्यार में, कभी अवेश कहते थे, कभी सिद्दीका कहते थे, हालांकि सिद्दीका नाम नहीं था हजरत आयशा का, कभी आफिफा कहते थे, कभी हुमैरा कहते थे। तो आपने फरमाया आयश बहुत खुश हो गई तू, ये फरमाया हजरत ना क्यों खुश न होती, मेरा नाम लेकर आपने दुआ की। आपने फरमाया याद रखना पांच नमाजों के बाद रोजाना मेरी उम्मत के लिए मैं ये दुआ करता हूं। शफकत है मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। लेकिन आज उम्मत को कुछ पड़ी नहीं है, दाढ़ी रखो न रखो, पर्दा करो न करो, कपड़े जैसे पहनने हो पहने, फटे हुए जींस पहनो, फटे हुए कपड़े पहनते नहीं पहनते। मैं वैंकूवर गया था, वैंकूवर नाम सुना होगा, टोरंटो कनाडा में, वैंकूवर सैन फ्रांसिस्को का हमारा सफर हुआ था, तो सैन फ्रांसिस्को एयरपोर्ट पर मैं बैठा हुआ और मैंने देखा कि कई लड़के लड़कियां फटी हुई पैंटें, समझे जींस फटे हुए, और यहाँ फटा हुआ, यहाँ फटा हुआ। मैंने साथियों से कहा बेचारे फकीर लोग हैं यार, तुम $50 दे दो इनको यार, ये फकीर लोग हैं बेचारे, देखो यहाँ फटा हुआ, यहाँ फटा हुआ। अरे मौलाना ये करोड़पति हैं सारे के सारे। तो मैंने कहा फटे हुए पहनने का शौक पैदा हो गया इनको। अच्छा जब तो वहां पहुंचा वैंकूवर कनाडा में, तो वहां मुसलमान लड़के लड़कियों को देखा, वो भी फटे हुए सब यहां से। अरे मैंने कहा तो अलाय बलाय नहीं, मुसीबतें ही है। तो फिर टोरंटो पहुंचा वहां से, तो वहां पर भी यही देखा। फिर शिकागो पहुंचा तो वहां पर भी यही देखा। तो मुस्तकिल मैंने एक बयान रिकॉर्ड कराया, ये जो फटा हुआ पहनते हैं ना तुम्हारे यहाँ साउथ अफ्रीका में भी अल्लाह बल्ला होगी, वो फटा हुआ पहनते हैं, हमारे यहाँ
अब तो जो है हिंदुस्तान वालों को भी शौक पैदा हो गया, वे फटे हुए, ये फटी हुई पैंटे जो पहनते हैं, फटी हुई जींस जो पहनते हैं, सबसे पहले उन पर जो अजाब आता है वो अजाब ये आता है कि वो जहनी सुकून उन्हें नहीं मिलता, कभी जहनी सुकून नहीं मिलेगा उनको, नंबर एक। नंबर दो, अलग अलग किस्म की बीमारियों में मुब्तला होते हैं, फटी हुई बनियान, आप समझ गए ना, आपने इंडिया में फाटेली बनियान थे, अंदर गंजी है ना, गंजी फाटेली, बहुत डेंजर, लड़कियों की शादियां नहीं होती, फटी हुई मैक्सी, फटी हुई लुंगी, फटा हुआ कुर्ता, यहां से फटा हुआ, यहां से फटा हुआ, ये तो बहुत डेंजर है। आप लोगों को पता नहीं, हम अरबों के यहां जाते हैं देहातों में, तो कोई चीज, हाँ फट गया टेबल लगा लो, छिगड़ू थे ना अपने जो, छिगड़ू छिगड़ा लगा दो, फटा हुआ मत पहनो, फटा हुआ पहनोगे तो जहनी टेंशन नंबर एक, दूसरा नई नई बीमारियां नंबर दो, नंबर तीन उनके रिश्ते नहीं होंगे, बहुत परेशानी होगी रिश्तों में, लड़कियां हो लड़के हो, ये अरब हमें कहते थे। फिर मैंने अरबों से कहा, मैंने कहा यार कुरान हदीस में तो है नहीं, बोले कुरान हदीस में नहीं है लेकिन हमारे बाप दादा हमें सिखाते थे, कि हमारे बाप दादा हमें सिखाते थे कि फटी हुई चीज घर में नहीं रहनी चाहिए, ये मैंने उनसे सीखा अरबों से। सुन्नत के खिलाफ भी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कपड़ा ही फट जाता था तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैमल लगा देते थे, इसलिए फटी हुई जन से है ना, समझ गए ना, अब ये जो यहां से फटा हुआ ये अपने बच्चों को मत पहनाओ, और अगर पहने तो वो बच्चा गया। एक हमारे साथी हैं, उनकी तकरीबन 1000 दुकानें हैं कपड़ों की, वो मुझे ले जाते हैं कभी कभी अपने शौक, मैंने कहा कि अरे हमारा भाई अहिया फाटेली फाटेला पेंट तो छे नहीं ने, अरे मौलाने ये ज भरेला छे, कहे ना धंधो वधारे थाय, मैं कहा तू भी गयो चाल अरे, आप समझे, ये घर में भी कहना फटी हुई मैक्सी नहीं चाहिए, फटी हुई लुंगी नहीं चाहिए, फटा हुआ बनियान नहीं, फटा हुआ कुर्ता नहीं, फटा हुआ पायजामा नहीं, ये चीजें मैंने बांग्लादेश में देखी, क्या वो हम जाते हैं ना सफरों में तो जाहिर बात है घर में ठहरते हैं, जब घर में ठहरते हैं तो सब पता चल जाता है कि घर वाला कैसा है। अब लोग आके हमें क्या कहते हैं, मौलाना छह पोरियो छे शादी दीदी थी, तो शादी की भी नहीं था, अब तो फाटेलू तू राखी से घर में शादी की भी नहीं था। फिर कोई हमारा खास होता है, खास जिससे हमें ताल्लुकात होते हैं, तो मैं जो है ना वो कपड़े सारे निकाल कर उसके सामने ही फेंक देता हूं, तो उसकी बीवी आएगी पर्दे में, मौलाना हमें तो राखता नहीं थी पर ना बटकी छे ना बटकी ये राखे छे, वो बटकी है ना लड़की छे तो छोटी आ राखे छे, कहते नाना बहन आ तमारी तमें सीखवाड़ू छे, आ एटला छोकरियों ने शादी थाती नहीं, सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारो, ये चीजें मुझे अरबों ने सिखाई। मैं जाता हूं वहां अरबों में बयान करने के लिए देहातों में, याद यानी इतने मालदार, अब तो माशाल्लाह से करोड़पति बन गए अरब जो है वो, लेकिन हम जब जाते थे उनके देहातों में बयान करने के लिए, साफ सुथरा एक फटा हुआ कपड़ा भी उनके बदन पर या उनके घर में नहीं मिलेगा। वो कहते थे हमारे यहां बहुत बदफाली कहते थे पुराने, हदीस में है कि नहीं, वो तो नहीं है हदीस में, हुजूर ने तो कुछ कहा नहीं है, हाँ आपने तो पेवन का कहा है पेवन लगा लो, लेकिन हमारे यहाँ पुराने से मैंने अंदाजा लगाया कि आजकल हमारी बच्चियों को शादियां नहीं हो रही है, एक वजह ये भी है, जब फटावा रखोगे तो नहीं भाई, और फटेलो फाटेलो पैंट जवान लोग बैठे हैं ना, अंग्रेजों की नकल नहीं करनी की अपने को हुजूर की नकल करनी की, तो मैं शफकत बता रहा था हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसलिए याद रखना शफीक नबी के हम उम्मती हैं, इसलिए उनके अखलाक बरतो, दुरूद शरीफ पढ़ने का एहतमाम करो, आज शबे जुमा है और हो सके तो मेरा ये दुरूद पढ़ो,
ये छप कर तो अब सफर में तो ला नहीं सकते ज्यादा हम, और अभी व्हाट्सएप पर वायरल भी नहीं कर सकते। व्हाट्सएप का सबक तो पहुंच जाता है ना आप लोगों को, कहीं ना कहीं से पहुंच जाता होगा अल्हम्दुलिल्लाह। आहिस्ता आहिस्ता मार्केट में आ जाएगी ये, हमने छापने की इजाजत दे दी है, लोग छाप रहे हैं। मालेगांव से आज खबर आई कि उन्होंने क्वांटिटी में छापी और कल जुमा के दिन जो है उसको तकसीम भी करेंगे। आज ही मुझे खबर आई मालेगांव से, दूसरे मुल्कों से भी खबरें आ रही, वो लोग छाप रहे हैं, आप तक भी पहुंच जाएगी इंशाल्लाह। इसलिए हुजूर शफीक हैं। आज का मेरा सबक यह है, सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारो। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अलैहि सलाम ने आकर कहा कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप बिल्कुल फिक्र न करें, अल्लाह वादा कर रहे हैं कि हम आपको खुश कर देंगे। वला सौफ युतीक रब्बुका फतरदा, हम खुश कर देंगे। उस शफकत की वजह से हुजूर ने अखलाक बरते हैं। आज हमारे यहां बद अखलाकी की वजह से अच्छी अच्छी बीवियां खत्म हो जाती है, बीवी चली जाती है बद अखलाकी की वजह से, और औरत की बद अखलाकी की वजह से अच्छा शोहर खो देती है। बद अखलाकी की वजह से अच्छे अच्छे हीरे गुम हो जाते हैं। हुजूर ने अखलाक बरते हैं अपनों के साथ। जरीर इब्ने अब्दुल्लाह बजली एक बहुत बड़े सहाबी थे, यमन के थे, जरीर इब्ने अब्दुल्लाह। अल्लाह आपको लड़का दे किसी को तो जरीर नाम रखना, ये नाम देकर जा रहा हूं आपको। किसी की बीवी हमल से हो और उम्मीद से हो और लड़का पैदा हो तो जरीर नाम रखना, जरीर। हुजूर को यह नाम बहुत पसंद था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत खूबसूरत थे जरीर इब्ने अब्दुल्लाह बजली, ये यमन के शहजादे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमरे, हुजूर के अखलाक बता रहा हूँ शफकत के, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमरे में बैठे हुए, छोटा सा कमरा, लंबा चौड़ा हॉल तो था नहीं, और सारे साहब बैठे हुए। आपने देखा कि जरीर इब्ने अब्दुल्लाह आए हैं सामने खड़े हैं, ओहो आप पहचान गए, अरे जरीर इतना बड़ा आदमी जरीर, तो आपने यूं देखा नहीं, यानी कोई आदमी थोड़ी सी जगह दे तो मैं उसको अंदर बुला दूं, यूं देखा, लेकिन सब खचाखच भरा हुआ था। तो आपने देखा कि किसी कोई जगह देवे ऐसा नहीं है, सब खचाखच भरा हुआ है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चादर रहती थी हर वक्त में, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चादर यूं यूं लपटी और आपने चादर फेंकी हज़रत जरीर की तरफ, और यूं कहा जरीर ये चादर बिछाओ और उस पर तुम बैठ जाओ। ये शफकत, ये अखलाक, हालांकि मुशरिक है वो, अभी मुसलमान नहीं हुए, वो उस वक्त में मुशरिक थे। तो जरीर इब्ने अब्दुल्लाह जो थे उन्होंने वो चादर ली और अपने आंखों से लगाया और बहुत प्यार किया और फिर अपने सर पे रखा। ये कहा कि हजरत ये चादर की जो जगह है वो मेरा सर है, मैं इस पर बैठ नहीं सकता, ये चादर की जो जगह है मेरा सर है, ये कहकर अपने सीने से लगाकर खड़े हो गए जरीर इब्ने अब्दुल्लाह। और वही खड़े खड़े उन्होंने कहा अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नक रसूलुल्लाह, अब अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। ये अखलाक, ये शफकत, ये सखावत, ये अच्छी बात जो उनके दिल को पसंद लिया। जब मुसलमान हो गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बहुत मोहब्बत करते थे, बहुत मोहब्बत करते थे। माएँ कहती हैं इतनी मोहब्बत करते थे हुजूर जरीर इब्ने अब्दुल्लाह से कि हर आदमी को घर में आने के लिए इजाजत की जरूरत होती थी, जरीर के लिए इजाजत नहीं होती थी। अबू बकर को आना हो इजाजत लेते थे, उमर को आना हो इजाजत लेते थे। और जरीर का मामला ऐसा था कि जरीर अगर गुजरते तो बांदिया कहती जा जरीर, जा जरीर, जरीर आ गया, जरीर आ गया, जरीर आ गया, तो माएँ जो है वो बुरका पहन के बैठ जाती थी। आप हुजूर फरमाते हो बुरका क्यों पहन रहे, ये फरमाया हजरत जरीर आ रहे हैं तो जरीर को तो आप बुलाओगे, यानी बगैर जरीर जब गुजरते तो हुजूर खुद कहते जरीर आ जाओ, जरीर, जरीर आ जाओ, जरीर आ जाओ, इतनी मोहब्बत करते थे।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरीर इब्न अब्दुल्ला से ये शफकत। फिर सहाबा ने पूछा कि हजरत बहुत मेहमान आते हैं यहाँ, आप किसी के साथ ये मामला नहीं करते, जो आप जरीर इब्न अब्दुल्ला के साथ कर रहे हैं। आपने फरमाया अक्रिमु करीम कुल कौमी अनजिलुन्नास मनाजिलहुम, हर कौम का जो बड़ा हो उसका इकराम करो और लोगों को दर्जा दो, जो लोग दर्जे का है, आलिम है तो उसका इल्म का दर्जा दो, हाफिज है तो उसका दर्जा दो, कोई पीर है तो उसका दर्जा दो, अनजिलुन्नास मनाजिलहुम, लोगों के साथ अच्छे मामला करो, बुरे मामलात नहीं। मैं आप लोगों को कहता हूं कि बीवी शोहर के साथ अच्छा मामला करे और शोहर बीवी के साथ अच्छा मामला करे। मियां बीवी का जो रिश्ता होता है ना वो दूरबीन से देखने का नहीं होता। दूरबीन से देखे ना आदमी दांत केवा छे, वाल केवा छे, नाक में नथनो केवो छे, दांत केड़ा छे कैसा। अरे तूने दांत से शादी की है कि बीवी से शादी की है? दूरबीन से नहीं, अखलाक देखो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अनजुलुन्नास मनाजिलहुम, ने फरमाया कि लोगों को उनके मंजिल के एतबार से आप उनको दर्जा दो। हुजूर बहुत मोहब्बत करते थे, माएँ कहती थी, बांदिया कहती थी कि जरीर आया जरीर आया, हम बुरका पहन के बैठ जाती थी, क्योंकि जब जरीर करीब से गुजरते तो ये भी ऐसा खांसते तो हुजूर फरमा समझ जाते कि ये जरीर गुजर रहा है। आप फरमाते जरीर आ जाओ जरीर आ जाओ जरीर आ जाओ, इतना प्यार देते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरीर को। एक मर्तबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरीर को तन्हाई में बुलाया, सिर्फ हुजूर है और जरीर है। ये फरमाया भाई जरीर तुम बहुत मालदार आदमी हो और यमन में तुम्हारा बहुत बड़ा, उनका बहुत बड़ा असर रसूख था यमन के अंदर, बड़े लोगों में नवाब जादू में शुमार होते थे जरीर इब्न अब्दुल्ला नवाब जादे। आप नवाब जादे समझते हो ना, शाहजादे नवाबजादे, इनका एक बड़ा मकाम था, बहुत ज़मीनें थी यमन में, बहुत बड़े लोगों में शुमार होते थे। आपने फरमाया जरीर अल्लाह ने बहुत माल दिया है, मैं एक प्राइवेट बात करना चाहता हूँ लेकिन तुम्हारे अलावा और किसी के सामने नहीं कर सकता, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें कहूँ बात करूँ। ये हुजूर ने फरमाया कि मैं तुमसे प्राइवेट राज की बात करना चाहता हूँ और मैं हूँ तुम हो और कोई नहीं है, न अबू बकर को बुलाया न उमर को बुलाया किसी को बोला, बस मैं जानू तुम जानो, अगर तुम काम मेरा करो तो मैं कहूँ और अगर काम न करो तो मैं जुबान से न निकालू, सब बात है। अल्लाह ने तुम्हें माल दिया है और तुम्हें अल्लाह ने मकान भी दिया है, ये जरीर से कहा। तो जरीर इब्न अब्दुल्ला ने कहा कि हजरत करें लेकिन मैं पता नहीं कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता वो काम, अब तो अल्लाह के नबी हैं। फरमाया नहीं तुम कोशिश करोगे तो हो जाएगा काम। तन्हाई बात बाद में हदीस में किस्से आए ना भाई, किस्से तो बाद में हदीस में आए, जब किस्सा हो गया सब तो जरीर ने कहा तो बताइए क्या काम है, मैं कोशिश करूंगा करूंगा। फरमाया जरीर तुम्हारा यमन में किसी ने काबा बनाया है और लोग उसका तवाफ करते हैं, तो काबा तो एक है मक्का में पर ये दूसरा काबा वहाँ बनाया है, तो ये दो काबा हो जाएंगे, उम्मत में इंतशार हो जाएगा, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जाओ और वहाँ जाकर जो है काबा तोड़वा दो, और ये तुम ही कर सकते हो और कोई नहीं कर सकता, इसलिए तो पूरा यमन तुम्हारे हाथ में। आज जरीर ने कहा सॉरी सॉरी, समझ गए आप, सॉरी मैं नहीं कर सकता हजरत। आपने फरमाया क्यों नहीं कर सकते, ये राज में बात हो रही है, हदीस में बाद में आई, भाई मैं तो उस वक्त था नहीं वहां बैठा हुआ, हमने किताबों में तो बाद में पढ़ी नहीं ये चीजें। जरीर इब्न अब्दुल्ला ने कहा सॉरी हजरत मैं ये काम नहीं कर सकता। आपने फरमाया क्यों नहीं कर सकते, क्या उजर है तुमको? ये फरमाया कि हजरत मैं डरपोक आदमी हूं, मैं घोड़े पर बैठ नहीं सकता, जल्दी से वहाँ जाना काम करना, वहाँ चला गया, वहाँ जाने के बाद तो मेरे सैकड़ों लड़के हैं वहाँ, आधे दिन के अंदर तोड़ताड़ के ख़त्म कर देंगे, लेकिन मैं जो है ना
सफ़र नहीं कर सकता हूँ, मुझे डर लगता है ऊँटने पर बैठूँ या घोड़े पर बैठूँ तो कहीं गिर ना जाऊँ, कहीं गिर ना जाऊँ, ये होता है। आपने फरमाया यही इश्काल है ना, और तो कोई इश्काल नहीं। बोली तो आपने हाथ फेरा और कहा अल्लाहुम्म सब्बित हो बजा लो हादियम महदिया, ए अल्लाह इसे जमा देना, इसे हादी भी बना महदी भी बना, इसे घोड़े पर जमा देना। हाथ फेरा, जरीर कहते हैं मुझे हिम्मत आ गई और फिर जो है कुछ लोगों को लेकर वहां गए यमन, और वहां जाकर उन्होंने जो है सारा तोड़ा उसको जो वहां का काबा था, और कहा खबरदार कोई काबा यहां रहेगा नहीं, काबा यही रहेगा जो मक्का का है। तो हुजूर कहते थे कि जाते ही एक काम करके मुझे जल्दी आकर खबर करना तुम, ताकि मुझे टेंशन है इस चीज का कि दो काबा होंगे तो फिर लोग मक्का कहाँ जाएंगे। बेवकूफ लोग होते हैं, लोगों में जहालत तो बहुत होती है ना, भाई लोगों में जहालत बहुत होती है, तो पता नहीं क्या होगा मेरी उम्मत का, ऐसे ये टूट फूट हो जाएगी। तो आपने फरमाया कि जरीर एक काम करके खबर करना। जरीर ने कहा ठीक है। हज़रत जरीर वहां पहुंचे और उन्होंने तोड़ा और हुजूर को जो खबर देने के लिए खत लिख रहे थे, और यहां हुजूर का इंतकाल हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात नहीं हुई जरीर इब्न अब्दुल्लाह की। ये अखलाक शफकत, आप लोगों को मैं कहता हूं कि आप जो है अखलाक के साथ जिंदगी गुजारो। और मेरा एक जुमला याद रखना, मीठा बोल जो लोगों के दिलों को जोड़ दे ये करोड़ों नफलों पर भारी है, और कड़वा बोल जो लोगों के दिलों को तोड़ दे ये करोड़ों गुनाहों पर भारी है। दुनिया में जितने शहद हैं उतने अल्लाह ने इतनी मिठास नहीं रखी है जितनी अल्लाह ने मीठे बोल में रखी है। और दुनिया में जितना भी समंदर का पानी है उसकी कड़वाहट, उसमें अल्लाह ने इतनी कड़वाहट नहीं रखी जितने अल्लाह ने कड़वे बोल में रखी है। कड़वा बोल नहीं। मुआज़ इब्ने जबल थे ना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवाना किया तो हुज़ूर ने कहा मुआज़, हज़रत मुआज़ ने कहा मुझे नसीहत करो, तो हुज़ूर ने कहा मुआज़ इशारा करके बताया। जुबान का ख्याल रखना, मीठे बोल बोलना, जुबान का ख्याल रखना, यही जुबान तुझे जन्नत में ले जाएगी और यही जुबान तुझे जहन्नम में ले जाएगी। हसाई डाल से नती है। इसलिए ज्ञानी वालों को मैं कहता हूं कि अपनी जुबान की हिफाजत करो, बदारे बड़बड़ बड़ ना करवाऊंगा। बाद लोगों ने बोलवाने आदत रखे ने, बाद लोग बोलने की आदत होती है वो फंस जाते, अल्लाह उनके जहन्नम में दाखिल करता है। खामोश खामोश रहो, अच्छी बात करो, लोगों को अच्छी बात बताओ, अखलाक के साथ रहो, अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलाओ। और आपको अहम नसीहत करता हूँ, जब भी सुबह घर से निकलो सारी दुनिया में दीन फैलाने की नीयत से निकलो। नीयत के कोई पैसे नहीं लगते। मेरे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुना होगा आप लोगों ने, वो फरमाते थे घर से निकलो बेटा सारी दुनिया में दीन फैलाने की नीयत से जा रहा हूं, अपना कारोबार करो कोई बात नहीं है, कोई मिलेगा दीन की दावत देंगे, कोई नहीं मिलेगा दीन की दावत नहीं देंगे, कोई बात नहीं। लेकिन नीयत जब करके निकलोगे, जब तक घर के बाहर रहोगे अल्लाह के रास्ते में शुमार रहोगे। आपकी बेगमें जो है वो खाना पका रहे, आपके जो फर्शी हो रहे हैं, ये जो हमारी बीवियां हैं मुसलमानों की, मैंने उनका नाम रखा है फर्शी हूरे, जमीनी हूरे, वो अर्शी हूरे हैं ऊपर वाली, और ये फर्शी हूरे हैं। तो जो फर्शी हूरे हैं वो जब खाना पकाने तो उनको ये कह दो कि मेहमान के नीयत से पकाओ। मेहमान आएगा तो मेहमान खा लेगा, मेहमान नहीं आएगा तो अपन खा लेंगे। जो खाना मेहमान की नीयत से पकाया जाता है उस खाने का हिसाब किताब नहीं होता। कितना आसान है दीन बताओ, हमारा दिन कितना आसान है, नीयत पर अल्लाह देता है। मौलाना अल्लाह सब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे नीयत में अजर भी है, नीयत में असर भी है। नीयत में जब अल्लाह देता है तो क्यों ना लेंगे, नीयत से पैसे नहीं मिलते, नीयत से खाना नहीं मिलता, लेकिन नीयत से जन्नत मिलती है। तो नीयत अच्छी करोगे इंशाल्लाह
रोजाना घर से निकलो तो एक दुआ मांग लो, अल्लाह मैं तेरा दिन फैलाने जा रहा हूँ। फिर जो कोई मिले तो दावत दो नमाज की, कुरान की, और दावत के काम में लगो। जो दावत का काम है हमारा ये सदाबहार है, लगोगे इंशाल्लाह। दूसरा है कि आज मैं आपको एक हदिया देना चाहता हूँ ज्ञानी वालों को, कबूल करोगे इंशाल्लाह? मेरी तरफ से हदिया है, और उसका नाम क्या है? जानदार, शानदार, मालदार, दीनदार, चार नाम है उसके। और वो क्या हदिया है? हदीस शरीफ में आता है, जो आदमी 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेगा जन्नत में एक महल तैयार हो जाएगा। एक महल, बंगला। हजरत उमर को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, उमर 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़, जन्नत में एक महल तैयार हो जाएगा। तो हजरत उमर ने कहा, 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ूंगा और एक महल जन्नत में? आपने फरमाया हाँ। हजरत उमर ने कहा, मैं बहुत महल बनाऊंगा। आपने फरमाया बना, जितनी ताकत हो बना। तो बनाते बनाते थकेगा, अल्लाह देते देते नहीं थकेगा। तो आप हजरात को भी मैं ये हदिया देना चाहता हूँ, रोजाना 313 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डाल दो। ये मेरी तरफ से हदिया है। 31 बंगले रोजाना तैयार हो जाएंगे जन्नत में इंशाअल्लाह। रोजाना 31 प्रॉपर्टियां जन्नत में बनाओ। गयानी में तो आपने बहुत प्रॉपर्टियां बना ली माशाल्लाह, फ्लैट भी ले लिए, प्लॉट भी ले लिए, और पेट्रोल पंप भी ले लिए, मकानात भी ले लिए, उसका भाड़ा भी आ रहा है, सब कुछ है। अल्लाह और बरकत दे, हमारी दुआ है आपके लिए। लेकिन जन्नत में भी प्रॉपर्टी बनाओ, सब बनाओगे इंशाल्लाह। रोजाना 31 बंगले जन्नत में तैयार करो, और इंशाअल्लाह कोई इनकम टैक्स वाला आएगा नहीं। दुनिया में अगर आपने 5 बंगले भी खरीद लिए ना, तो मैसेज आएगा आपको, आतला पे यहाँ कैसे लागी होती, हिसाब आप। जन्नत में कोई हिसाब नहीं। रोजाना 31 बंगले, ये मेरी तरफ से हदिया है। और मेरे इसके साथ बड़े गुस्से हुए हैं। ये बम्बई में नवाब मस्जिद में मेरे बयानात होते थे जब मैं जवान था। अब तो बुढ़ापे ने डेरा डाल दिया, लेकिन 17 साल तक मैंने वहाँ बयानात किए हैं रमज़ान के महीने में। एक मरतबा मैं नवाब मस्जिद से निकला तो एक लड़की आई, ये कहा अब्बू जी, पर्दे के साथ गाड़ी में बैठ रहा था, ये कहा अब्बू जी मेरी एक दरख्वास्त है। मैंने कहा बोलो बेटा क्या है? ये फरमाया कि अब्बू जी मेरी 28 साल की उम्र हो गई, कहीं रिश्ता नहीं, देखने आते हैं, देख के फिर चले जाते हैं, वापस नहीं आते। उम्मीद होती है कि शायद कल खबर आएगी, परसों खबर आएगी, लेकिन अब्बू जी कोई खबर नहीं। मैंने कहा बेटा मेरा वजीफा है जानदार, शानदार, मालदार, दीनदार, इस वजीफे का नाम है, तू करेगी? ये कहा अब्बू जी करूँगी। मैंने कहा सूरह इखलास पकड़ ले इसको। उस वक्त मैंने 100 मरतबा पढ़वाता था। कितनी मरतबा भाई? 100। अब 313 मरतबा पढ़वाता हूँ। आपके प्रॉपर्टी का भाव बढ़ गया तो मेरा भी तो भाव बढ़ना चाहिए भाई। आपके जमीन का भाव बढ़ गया तो फिर मेरा भाव क्यों ना बढ़े भाई? तो मैंने अब 313 की तश्कील करनी शुरू कर दी लोगों की। उस वक्त कहता था कि 100 मरतबा पढ़, और ये मेरा वजीफा है, मेरी तरफ से तुझे हदिया है, रोजाना 100 मरतबा पढ़, तेरे लिए 10 बंगले तैयार हो जाएंगे जन्नत में, और अल्लाह ताला से रिस्क मांग, अल्लाह तुझे शौहर अच्छा देगा। फिर मेरे हाथ में ये तस्बीह थी, ये मेरी तस्बीह है, ये भी जानदार, शानदार, मालदार, दीनदार। तो मैंने तस्बीह भी दे दी उसको। मैंने कहा ले बेटा ये मेरी तस्बीह भी रख, ये मेरे हाथ की तस्बीह है, तेरे पास रख, ये जानदार, शानदार, मालदार, दीनदार है, ये तस्बीह इंशाल्लाह पैसा भी बहुत लाएगी और तेरे काम भी बनेंगे इंशाल्लाह। बापू की तस्बीह है, वो बापू वाले लोग थे, समझ गए ना? बापू वालों के तो बापू वालों की तरतीब समझाया जाता है। कह दे कि ये चीजें बता रहे हैं, तस्बीह भी ले और ये सूरह इखलास भी पढ़। वो ले गई। एक साल के बाद मैं गया वापस, तो वही लड़की मेरे तस्बीह जो पकड़े हुए हाथ में, आदमी अपनी मोटरसाइकिल पहचान लेता है ना, अरे बता तो सही, आदमी अपनी कार पहचान लेता है, तो मैं मेरी तस्बीह पहचान लेता हूँ। हाँ कि मेरी तस्बीह है, मैं समझ गया कि वही लड़की है। एक लड़का, एक बच्चा लेकर खड़ी है,
जब बैठने लगा मैंने देखा जी का अबू जी सलाम अलैकुम, जानदार शानदार मालदार दीनदार, मैं समझ गया वे लड़की। अरे बेटा क्या हुआ? इधर मैं अल्हम्दुलिल्लाह आपकी तस्बीह की बरकत से और जो वजीफा दिया उसकी बरकत से मेरा निकाह हो गया और अल्लाह ताला ने मुझे बहुत अच्छा शोहर दिया और अल्लाह ताला ने मुझे बहुत माल दिया और ये लड़का भी दिया। मैंने कहा देख बेटा अल्लाह ने तुझे माल दिया है, ये अल्लाह का माल है, इसको स्टॉक मत करना, स्टॉक करेगी तो स्टॉप हो जाएगा, स्टॉक करेगी तो स्टॉप हो जाएगा, खर्च करती रहे गरीबों पर फकीरों पर बेवाओं पर यतीमों पर। हाँ नहीं अब्बू जी मैं करूंगी, लेकिन अब्बू जी खुशखबरी और देना चाहती हूँ। मैंने कहा कहो। ये फरमाया मेरे महल्ले में हमारी बिल्डिंग में कई लड़कियां हैं, वो कहती है कह रहे हलीमा तू तो इतनी स्मार्ट है नहीं, तेरी शादी कैसे हो गई, हम तो तुझसे ज्यादा स्मार्ट हैं, हमारी शादी नहीं हो रही है। तो मैं कहती थी जानदार शानदार मालदार दीनदार, तस्वीर बताती थी और उनको ये वजीफा बताती थी। अब्बू जी जिसको पढ़वाया सबकी शादियां हो गई अल्हम्दुलिल्लाह सब। तो ये आप लोगों को मैं हदिया दे रहा हूं कि 31 रोजाना 313 मरतबा पढ़ने की आदत डालो। 313 क्यों कहता हूं मालूम है? बदरीन की तादाद 313 थी और 313 में की आदत में अल्लाह ने करंट रखा है, 14 हो जावे, 315 हो जावे, 320 हो जावे, अल्लाह का शुक्र है। इस वक्त में मेरे शागिर्द इतने रोजाना हजार हजार मरतबा पढ़ते हैं। एक मेरी डॉक्टर नहीं है शागिर्द शिकागो में, उसने तो 1,000,000 मरतबा पढ़ा। और फिर मुझे कहा मौलाना और पढ़ू, मैंने कहा पढ़ती रहे। तो मौलाना मेरे तो बहुत बंगले तैयार हो गए जन्नत में। मैंने कहा मैं कसम खा के कहता हूँ अल्लाह देगा तुझको। मौलाना के भाड़ू भाड़ू आपसे के नहीं आवे, गुजराती को भाड़े का बहुत फिक्र रहता है, वो भी गुजराती है, गुजराती जो है ना उनको इनकम का बहुत फिक्र रहता है। क्या मौलाना कुछ इनकम होगी कि नहीं? मैंने तो बहुत मतलब मैंने कहा देख बोले इनकम तो वहाँ इसका भाड़ा भाड़ा तो नहीं आएगा, लेकिन इतने बंगलों का करेंगे क्या? हम जब सब जन्नत में जाएंगे वहां जाकर मशवरा कर लेंगे इंशाल्लाह। तो आप ज्ञानी वालों आपको भी यही कहता हूँ कि आप लोग पढ़ोगे इंशाल्लाह, उसके बाद जो दुआ मांगोगे अल्लाह कबूल करेगा। और पक्की बात है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे जो सूरह इखलास पढ़ेगा अल्लाह उससे बहुत मोहब्बत करेगा। बात खत्म हो गई। अबू ज़र ग़िफ़ारी बैठे हुए थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, हज़रत जिब्रील आए। हज़रत जिब्रील ने कहा अहादा बादर या रसूल अल्लाह, क्या ये अबू ज़र है अल्लाह के नबी? आपने फरमाया हाँ ये अबू ज़र है। तो आपने फरमाया जिब्रील तुम कैसे पहचानते हो इनको? ये फरमाया कि हजरत मदीना वाले इनको नहीं पहचानते जितना आसमान वाले पहचानते हैं। भाई क्यों? बोले दो अच्छी आदतें हैं इसमें, एक तो इसके अखलाक अच्छे हैं और दूसरा ये सूरह इखलास बहुत पढ़ता है। तो आप लोगों को एक जुमला कहता हूँ, बेहिसाब सूरह इखलास पढ़ो, बेहिसाब अल्लाह देगा आपको, पढ़ोगे इंशाल्लाह। अभी मेरी जानदार शानदार मालदार तस्वीर किसको दूं? मैं हमारे भाई को दे देता हूँ, मेरे सामने बैठे हैं, पूरे मजमे को तो दे नहीं सकता, इतना तो मैं फ्लैट में वजन लेकर भी नहीं आ सकता, लेकिन मेरी तस्वीर तो किसी ने हर गांव में जाकर किसी ने किसी को हथिया दे देता हूँ। चलो भाई सबको दे नहीं सकते, जहाँ जिसके घर में ठहरते हैं उनको दे देते हैं, वो हमारे मेज़बान है उसका हक है उसको दे देते हैं, मस्जिद में आकर उसको दे, आप हमारे भाई को दे दिया, पढ़ोगे इंशाल्लाह। दूसरी मेरी एक दरख्वास्त है कि दावत और तबलीग का काम, मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे बेटा यूनुस जहां पर भी जाओ अपना धंधा कर लेने का। मैंने कहा अपना धंधा क्या अब्बा? इनको तश्कील करनी थी। तो मैं आपकी ये तश्कील करता हूं कि सारा मजमा ये नीयत करे कि मरते दम तक दावत के काम को अपना काम बनाएंगे, कहो इंशाल्लाह। अब देखो मैं आपके तीन चिल्ले की तश्कील नहीं करता, खड़ा होना नाम लिखना, मैं खुद थका हुआ हूँ, सुबह सवेरे वेंडा का सफर भी है हमारा इंशाल्लाह, लेकिन कम से कम मैं हाथ तो ऊपर करवा सकता हूँ ना आप लोगों का। बताओ कौन कौन निकलेगा अल्लाह के रास्ते में? माशाल्लाह ज्ञानी वाले तो बहुत अच्छे हैं, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। यहाँ मस्जिद जमात कब बैठती है भाई? कोई है हमारा साथी कोई है यहाँ पर? इशाबाद इशाबाद बैठती है।
कितने साथी बैठते हैं यहाँ? 20-25। अच्छा, फिर यहाँ आप लोग मशवरा भी कर लेते हो। और मस्जिद की मस्जिद ही कितनी है ज्ञानी में? चार जमात खानी। तो आप आउट गश्त जो कैसे करते हो? एक गश्त यहाँ करते हो, एक गश्त वहाँ जाके करते हो। घरों में तालीम होती है माशाल्लाह, घरों में तालीम भी करो। और जो है दावत का काम, ये हमारा सदाबहार काम है। थोड़ा थोड़ा निकलो, तीन चिल्ला नहीं निकल सकते भाई। 10 दिन के लिए निकलो, चिल्ले के लिए निकलो, 20 दिन के लिए निकलो, 3 दिन के लिए तो कम से कम निकलो ही निकलो। ताकि जो है मैं कहता हूँ तबलीग में निकल कर सबसे बड़ा फायदा क्या है बताऊँ? 5 नमाजें जमात के साथ हो जाती है, ये सबसे बड़ा फायदा है। 5 नमाजें मस्जिद के माहौल में आदमी रहता है, लेकिन टाइम पास नहीं करना, टूर के लिए से नहीं निकलना। पिकनिक के लिए जा रहे हैं, अभी एक आदमी मिला मौल साहब, लिखो भर होता है, 1 किलो लिखो लिखो। अरे भाई तू तो बहुत धमाल के साथ कहते हैं, अरे मौल साहब बैड़ी आती लड़ाई थाती रहे थे, अरे चिल्लो जमात में निकली जाऊँ। ऐसा नहीं, बीवी के साथ लड़ाई होती है इसलिए जो चिल्ले में जाना है, ये नहीं। अल्लाह के लिए निकलो, अल्लाह के लिए करो। तो टूर की नीयत न हो, पिकनिक की नीयत न हो, अल्लाह के लिए करोगे तो काबिल कबूल होगा, फिर अल्लाह आपके आपके ईमान बनाएगा। ये मत सोचो कि तबलीग वाले खाली 6 नंबर का बयान करते हैं, नहीं, 6 नंबर तो हम करते करते हैं, लेकिन हमारा मकसद होता है कि हमारा ईमान बढ़े। रोजाना हमारा ईमान बढ़ना चाहिए। इतना ईमान का सीखना फर्ज ऐन है। जो ईमान मुसलमान को हलाल पर खड़ा कर दे और जो ईमान मुसलमान को हराम से रोक दे। आज बताओ हमारा ईमान ऐसा है? नहीं, आज हमारा ईमान कमजोर है। हलाल हराम का हमें पता नहीं होता, ये नहीं। अपना ईमान बनाओ, मरना है, दुनिया की तकदीर अल्लाह बदल रहा है। कभी कोरोना आ रहा है, कभी क्या आ रहा है, कभी क्या आ रहा है, दुनिया की तकदीर अल्लाह बदल रहा है। अपने ईमान की हिफाजत करो, करोगे इंशाल्लाह और सूरह इखलास पढ़ते रहोगे ना इंशाल्लाह, तो आपको अल्लाह ताला बहुत नवाजेगा। बेहिसाब पढ़ो, बेहिसाब अल्लाह देगा इंशाल्लाह। सब करोगे इंशाल्लाह। अब दुआ।